एक बेकरी में रोबोट ओवन ब्रेड बनाता है, लेकिन हर रोटी शेप इमोजी वाली निकालती है। कस्टमर्स सेल्फी लेने लग जाते हैं। हिडन लाइन, डीप टोन। जब ओवन हो, एआई तो रोटी भी मीम बन जाती है। एक बेकरी में डिजिटल वेइंग स्केल रोटी को इंस्टा पे लाइव स्ट्रीम कर रहा होता है और लाइक्स बरस रहे होते हैं। एक केक एआई प्रिंटर से निकलता है, जिसमें चॉकलेट के लेटर्स ऑटो लिखे जाते हैं। लोग शॉक में के टाइपिंग वाली केक। एक बेकरी में व्हाइट मंकी शेफ डो को मिक्सर में दलने की बजाय लैपटॉप में दल देता है और लखा।